अरे यार बहुत लेट हो गया मैं आज तो। ओए भोपाल के रास्ते चेन्नई सेंट्रल। ओए इस ट्रेन में से आवाज कैसी आ रही है? मेरे को लग रहा है ये ट्रेन फटने वाली है। सर एक बार फटाफट से रेलवे ट्रैक पे आ जाओ, ये ट्रेन फटने वाली है। कौन सी ट्रेन फटने वाली है? सर जिसमें आप हो। तू पागल है, ट्रेन के पास खड़ा है, फटने वाली है ट्रेन। अरे सर ट्रेन फटे ना फटे, आपकी क्यों फट रही है इतनी? सवाल है पुलिस वाले के साथ बदतमीजी करता है। रुको अभी सिंघम सर को बुलाता हूँ। हेलो सर, जल्दी से ट्रेन की पटरी पे आ जाओ। छोटा भाईजान स्वागत नहीं करोगे हमारा? अरे सर ये ट्रेन फटने वाली है। और सर इस ट्रेन में से गैस लीक करी है इसने। अरे सर मैंने कुछ नहीं किया, मैं तो जैसे ट्रेन में चढ़ने लगा अपने आप गैस लीक होगी इसमें। सर मैं इस गैस को लीक होने से रोक सकता हूँ। कैसे? जैसे ये लोग नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाएंगे ट्रेन फटने से बच जाएगी। तो गाइस जल्दी से नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाओ और इस ट्रेन को फटने से बचाओ।